हेलो दोस्तों, तो ये है पेटियों की फाइनल लुक पोछा मारने के बाद। अभी यहाँ पे भी रहे। ये देखिए ऐसे हुए हैं पोछा मारने के बाद, बढ़िया फ्रेश फ्रेश। ये है हमारी लाज की पेटी। तो ये हो चुकी है लाज की पेटी भी तैयार। अभी यहाँ पे ग्रेड कर रहे हैं, अभी इतने भरने रह गए हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।